मौसम विभाग ने छत्तीसगढ़ के सरगुजा और बस्तर संभाग के जिलों के लिए आज येलो अलर्ट जारी किया है। राज्य के 16 जिलों मनीनगढ़, चिरमिरी, भरतपुर, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, सरगुजा, जशपुर, रायगढ़, कांकेर, नारायणपुर, कोंडागांव, बीजापुर, दंतेवाड़ा, बस्तर, सुकमा, धमतरी और गरियाबंद में गरज चमक के साथ बिजली गिरने की संभावना जताई है। कुछ स्थानों पर तेज हवाएं चलने की भी चेतावनी दी गई है। मौसम विभाग ने लोगों से सावधानी बरतने और खुले में रहने से बचने की अपील की है। इसके अलावा बाकी जगहों पर मौसम सामान्य रहने की उम्मीद है। इसके बाद अगले 4 दिन तक प्रदेश में बारिश की एक्टिविटी में कमी आएगी। इससे पहले रायपुर में 3 दिन के ब्रेक के बाद शुक्रवार सुबह फिर से मौसम ने करवट ली और कुछ जगहों पर तेज बारिश हुई, लेकिन बाद में तेज धूप निकलने के कारण गर्मी और उमस से लोग परेशान रहे। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ दिनों में तेज धूप और उमस बढ़ सकती है। हालांकि बीच बीच में हल्की फुहारें या रिमझिम बारिश होती रहेगी। पिछले 24 घंटे के दौरान बिलासपुर और सरगुजा संभाग के कुछ जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। वहीं रायपुर, दुर्ग और बस्तर संभाग के 1-2 स्थानों पर हल्की बारिश हुई। कोरिया जिले के सोनहत में सबसे ज्यादा 86.4 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। प्रदेश में अब तक 1061 मिलीमीटर बारिश हुई है। बेमेतरा जिले में अब तक 491.6 मिलीमीटर पानी बरसा है, जो सामान्य से 50% कम है। अन्य जिलों जैसे बस्तर, राजनांदगांव, रायगढ़ में वर्षा सामान्य के आसपास हुई है, जबकि बलरामपुर में 1470.4 मिलीमीटर पानी गिरा है, जो सामान्य से 55% ज्यादा है। बहरहाल ऐसे ही हर रोज खबरों से अपडेट रहने के लिए आप बने रहिए IBC 24 डिजिटल के साथ। नमस्कार।